यहाँ पर बेचारी बिल्ली शॉप के एक जंगले में कुछ इस तरह से फंस जाती है कि इससे खुद से निकल पाना नामुमकिन था, जिसकी वजह से ये दर्द से चिल्लाने लगती है और इसकी गर्दन पर भी काफी ज्यादा जख्म आ जाते हैं। ये बिल्ली खुद से निकलने की बहुत कोशिश करती है, बट इस जानवर को दर्द से रोता देखकर आसपास मौजूद लोगों की आंखों से भी आंसू आ जाते हैं। तो वहाँ पर कुछ लोग इसकी मदद करने के लिए आगे को आते हैं, जो कि पहले तो बिल्ली को साइड पर करके आयरन को मशीन की मदद से काटने लगते हैं, जिसके कट जाने पर एक पाइप की मदद से जंगले के ऊपर करते हैं और बिल्ली को बाहर निकाल लिया जाता है, जहाँ ये लोग इस पर दवाई लगाते हैं और इसका पूरा ख्याल रखने के साथ साथ इसको खाने के लिए भी देते हैं। यूँ इन लोगों की वजह से इस बेजुबान जानवर की जान बच जाती है।